साथियों नमस्कार। वेटनरी क्लासेस यूट्यूब चैनल के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। तो आज हम बात करने वाले हैं कैफ्लॉन पाउडर के बारे में कि आखिरकार कैफ्लॉन पाउडर किन कंडीशन में हम गाय, भैंस, भेड़, बकरी में उपयोग में ला सकते हैं, किस पशु में इसकी क्या डोज रेट रहेगी और इसके क्या एक साइड इफ़ेक्ट हैं, कहाँ से आप इसे ले सकते हैं। तो कैफ्लॉन पाउडर के बारे में A to Z जितनी भी जानकारियाँ हैं वह एक एक करके हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो अगर आप वेटनरी क्लासेस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और किसी भी तरह का डाउट रहता है तो आप नीचे कमेंट हमें कर सकते हैं। तो देखिए गाइज, कैफ्लॉन जो पाउडर आता है वो कॉम्प्रिहेंसिव थेरेपी फॉर कफ के रिगार्डिंग आता है, यानी कि इसका जो महत्वपूर्ण यूज़ है, जैसे अभी ठंड का समय है तो पशु में क्या है कि बहुत ज़्यादा खांसी की समस्या, कफ की समस्या, लाइक म्यूकस की समस्या, ठीक है, म्यूकस डिस्चार्ज, इस तरह की ज़्यादा दिक्कत रहती है। तो अगर साधारण शब्दों में मैं आपको बताऊं तो अगर आपके पशु में बहुत ज़्यादा सर्दी, खांसी हो गई है और नाक से बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज आ रहा है तो उस कंडीशन में पशु को कैफ्लॉन पाउडर दिया जा सकता है, ठीक है जी। और डिस्चार्ज पशु के नाक से भी आता है, पशु की आँख से भी आता है। तो इन दोनों ही सिचुएशन में या कंडीशन में हम पशु को कैफ्लॉन पाउडर दे सकते हैं, ठीक है जी। यानी कि कफ, कोल्ड, ब्रीथिंग रिलेटेड जितनी भी पशु के अंदर समस्याएं होती हैं उसके रिगार्डिंग कैफ्लॉन पाउडर का यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। और ये जो पैकेजिंग का साइज़ है ये आपको 100 ग्राम में और 1 किलो की पैकिंग में देखने को मिल जाता है। अब सबसे महत्वपूर्ण बात ये है कि ये जो पाउडर फॉर्म होता है तो इसे हम कौन से तरीके से दे सकते हैं। तो इसे हम ऑरली पशु को देते हैं, ठीक है। तो आप इसको दे सकते हैं। उसके अलावा आप इसको वाटर के साथ भी दे सकते हैं, ठीक है, या फिर डायरेक्ट पशु को खिला सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें इसके ब्रांड की तो इंडियन हर्ब की तरफ से ये आता है। इसके अलावा और बहुत सारी कंपनियाँ इस तरह के अदर पाउडर भी बनाती हैं। और आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं कि यह वीडियो कोई भी स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। फील्ड में इसका यूज़ किया जाता है और इसका रिज़ल्ट इन तरह के केसेस में बहुत ही बेहतरीन है। इसी के रिगार्डिंग हम आपको इसका यूज़ बता रहे हैं, ठीक है जी। इसके अलावा अगर हम बात करें कैफ्लॉन पाउडर की कि कैफ्लॉन पाउडर किन पशुओं में कौन से डोज दी जाती है, तो देखिए अगर हम बात करें लार्ज पशु में जैसे गाय है, भैंस है और उसके बाद बुफेलो है तो उसमें हम 30 से 40 ग्राम हम कैफ्लॉन पाउडर ऑरली पशु को दे सकते हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें काफ या फॉल्स की तो उसमें हम 15 से 20 ग्राम तक दे सकते हैं। और अगर हम बात करें शीप और गोट की तो उसमें हम 6 से 12 ग्राम पशु को दे सकते हैं, ठीक है जी। और इसी के साथ ही हम पशु में एक दिन में 3 से 4 बार दे सकते हैं, यानी कि सुबह, दिन में 2 बार, ठीक है, और रात के टाइम, मतलब दिन में आप इसको 3 या 4 टाइम दे सकते हैं। और ये आपको ट्राई करना है 3 से 5 दिन तक डेली, ताकि आपका जो पशु है वो कफ, कोल्ड की दिक्कत में प्रॉपर तरीके से ठीक हो जाए। तो इसका रिज़ल्ट बहुत ही बेहतरीन है। पशु चिकित्सक की सलाह के अनुसार इसका उपयोग आप एनिमल के अंदर कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद। वंदे मातरम।